याद कितनी खूबसूरत होती है ना लड़ती है ना झगड़ती है, बस खामोशी से किसी का नाम लेकर दिल में उतार जाया करती है। रोती हुई आंखें कभी झूठ नहीं बोलती, क्योंकि आंसू जब आते हैं जब कोई अपना दर्द देता है। हालात कह रहे हैं अब वो याद नहीं करेंगे, पर उम्मीद कहती है थोड़ा इंतज़ार और कर। जो कभी डरा ही नहीं मुझे खोने से, वो क्या अफसोस करता होगा मेरे ना होने से। तेरी आंखें बता देती हैं बेवफाई के सारे राज, अब छुपाए नहीं छुपते दिल के झूठे जज्बात। जो बिछड़ के हमसे दूरियां कर गए, ना जाने मोहब्बत अधूरी क्यों हुई। अब हमें तन्हाइयाँ चुभती हैं तो क्या हुआ, कम से कम उसके दिल की तमन्नाएं तो पूरी हो गई।